रिद्धि बारिश में भीग रही थी और बस का इंतजार कर रही थी। छाता नहीं था और मौसम बदतर होता जा रहा था। तभी एक काली छतरी उसके ऊपर आकर ठहर गई। उसने मुड़कर देखा, आर्यन खड़ा था, हल्की मुस्कान लिए। तुम रोज इसी स्टॉप पर दिखती हो, सोचा आज छाता बांट दूं, वह धीमे से बोला। दोनों साथ खड़े होकर बस का इंतजार करते रहे। बरसात में बातें शुरू हुई और रिद्धि ने महसूस किया, कभी कभी छाता बारिश से नहीं बचाता, बल्कि दो लोगों को एक ही जगह ले आता है।